हेलो। श्री श्याम कृपा फिजियोथेरेपी एंड हिजामा सेंटर बरसों से चला आ रहा है आपके नगर पंचायत मसवासी में, जहां पर सभी प्रकार के दर्दों का इलाज किया जाता है। दर्दों के माहिर डॉक्टर सुशील कुमार, जो नसों से संबंधित सभी बीमारियों का इलाज करते हैं। आज ही तशरीफ लेकर आए, शरीर में छुपी हर प्रकार की बीमारी का इलाज कराएं। इलाज कराने के लिए तशरीफ लेकर आए श्री श्याम कृपा फिजियोथेरेपी एंड हिजामा सेंटर पर। पता याद रखें, काशीपुर रोड, गैस एजेंसी से आगे बिल्डिंग वाली दुकानों में, मसवासी में। श्री श्याम कृपा फिजियोथेरेपी एंड हिजामा सेंटर हड्डी एवं नसों की सभी बीमारियों का इलाज कराने का एकमात्र स्थान। हड्डी एवं नसों से संबंधित सभी बीमारियों का इलाज किया जाता है, जैसे खून ना बनना, खून का दौरान कम होना, जोड़ों का जाम होना, जोड़ों का हटना, उठते बैठते घुटनों से आवाज आना, उठते बैठते टांगों में दर्द का होना, रीढ़ की हड्डी में दर्द या हड्डी का हटना। इन सभी बीमारियों का इलाज आधुनिक विदेशी मशीनों द्वारा इलाज किया जाता है, कम खर्च पर। आज ही तशरीफ लेकर आए, शरीर में छुपी हर बीमारी का इलाज कराएं। इलाज करते हैं डॉक्टर शिफा कुदरत से मिलती है, बाद में फिर कली गुलशन में शौक से खिलती है। जान है तो जहान है, वरना दुनिया वीरान है। श्री श्याम कृपा फिजियोथेरेपी एंड हिजामा सेंटर पर तरह तरह की मशीनों द्वारा दर्द से छुटकारा पाए। मौका हाथ से जाने न पाए, तुरंत लाभ उठाए। दर्दों के माहिर डॉक्टर सुशील कुमार, जो दर्दों की सभी बीमारियों का इलाज करते हैं। शिफा मिलती है कुदरत से, दवाई का बहाना है, मर्ज देता है खुदा तो बंदे को आजमाना है। और वहाँ पर गर्दन में दर्द, जोड़ों में दर्द, कमर में दर्द, गठिया है, चक्कर आना, एड़ी का दर्द एवं फालिस व लकवा, कंधों का जाम होना, घुटनों में दर्द, दर्द चाहे किसी भी प्रकार का है, दर्दों से संबंधित सभी बीमारियों का इलाज किया जाता है श्री श्याम कृपा फिजियोथेरेपी एंड हिजामा सेंटर पर। जरूरत के लोग चंद मिलते हैं, जब आता है बुरा वक्त तो अपनों के भी दरवाजे बंद मिलते हैं। श्री श्याम कृपा फिजियोथेरेपी एंड हिजामा सेंटर पर मांसपेशियों में खिंचाव व दर्द, खेल कूद के दौरान चोट के दर्द का इलाज, जोड़ प्रत्यारोपण के बाद रीढ़ की हड्डी का टेढ़ापन, कमर से एड़ी तक के दर्दों का इलाज भी किया जाता है। मुंह का टेढ़ापन व लकवे का इलाज, हाथ पैरों में सुन्नी का आना, रीढ़ की हड्डी का छल्ला फिसलना, इन सभी बीमारियों का इलाज कराने का एकमात्र स्थान श्री श्याम कृपा फिजियोथेरेपी एंड हिजामा सेंटर। कपिंग थेरेपी हिजामा के द्वारा सभी जटिल बीमारियों का इलाज किया जाता है श्री श्याम कृपा फिजियोथेरेपी एंड हिजामा सेंटर पर। आज ही तशरीफ लेकर आए, शरीर में छुपी हर प्रकार की बीमारी का इलाज कराएं। और वहां पर घर जाकर फिजियोथेरेपी कराने की सुविधा भी उपलब्ध है। अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें और उनका मोबाइल नंबर है 96 398 38 442। दोस्तों, मैं बोल रहा हूँ अलाउंसर सुनील भाई मसवासी। आपके नगर पंचायत मसवासी का जाना पहचाना और छाया नाम श्री श्याम कृपा फिजियोथेरेपी एंड हिजामा सेंटर बरसों से चला आ रहा है आपके नगर पंचायत मसवासी में, जहां पर सभी प्रकार के दर्दों का इलाज किया जाता है। दर्दों के माहिर डॉक्टर सुशील कुमार, जो नसों से संबंधित सभी बीमारियों का इलाज करते हैं। आज ही तशरीफ लेकर आए, शरीर में छुपी हर प्रकार की बीमारी का इलाज कराएं। इलाज कराने के लिए तशरीफ लेकर आए श्री श्याम कृपा फिजियोथेरेपी एंड हिजामा सेंटर पर। पता याद रखें, काशीपुर रोड, गैस एजेंसी से आगे बिल्डिंग वाली दुकानों में, मसवासी में। श्री श्याम कृपा फिजियोथेरेपी एंड हिजामा सेंटर
हड्डी एवं नसों की सभी बीमारियों का इलाज कराने का एकमात्र हड्डी एवं नसों से संबंधित सभी बीमारियों का इलाज किया जाता है, जैसे खून ना बनना, खून का दौरान कम होना, जोड़ों का जाम होना, जोड़ों का हटना, उठते बैठते घुटनों से आवाज आना, उठते बैठते टांगों में दर्द का होना, रीढ़ की हड्डी में दर्द या हड्डी का हटना। इन सभी बीमारियों का इलाज आधुनिक विदेशी मशीनों द्वारा इलाज किया जाता है, कम खर्च पर। आज ही तशरीफ लेकर आएं, शरीर में छुपी हर बीमारी का इलाज कराएं। इलाज करते हैं डॉक्टर, शिफा कुदरत से मिलती है, बाद में फिर कली गुलशन में शौक से खिलती है। जान है तो